हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब अल्लाह ताला किसी को बीमार करता है तो अपना एक फ़रिश्ता उसके पास भेजता है कि जाओ पता करके आओ मेरा बंदा मेरी किसी से शिकायत तो नहीं कर रहा। फ़रिश्ते जाते हैं और जब वापस आते हैं तो अर्ज़ करते हैं कि ए मालिक, उसके पास तो जो भी मिलने आया उसने यही कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह, जिस हाल में अल्लाह ने रखा मैं राज़ी हूँ। आपकी तरफ से दी गई बीमारी पर उसने आजमाइश समझकर उस पर सब्र कर लिया है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि फ़रिश्तों गवाह हो जाओ, अगर इस बीमारी से उसे मैं निजात दूंगा तो उसके पास जो खून है उससे बेहतर खून उसे अता करूंगा, और उसके पास जो गोश्त है उससे बेहतर गोश्त इसे अता करूंगा, और अगर इस बीमारी में उसे मैं मौत देता हूँ तो उसे मैं जन्नत में जगह